वैश्विक महामारी घोषित कोरोना वायरस के मद्देनजर आज बाराबंकी में जिलाधिकारी डॉक्टर आदर्श सिंह व पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अरविंद चतुर्वेदी ने आज नगर के पुलिस लाइन ग्राउंड में पुलिसकर्मियों व प्रशासन के कर्मचारियों के साथ कोरोना से लड़ने की मॉक ड्रिल करते हुए सभी कर्मियों व पुलिस जवानों को जनता के बचाव की टिप्स बताई और पुलिस अधीक्षक ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि इस वक्त देश में लॉकडाउन घोषित है। कृपया जो व्यक्ति कार्यवश अपने घरों से निकलते हैं वो अपनी बाइक पर एक से अधिक लोग न बैठे। प्रधानमंत्री ने बीते दिनों कोरोना वायरस से बचने के लिए देश में 3 सप्ताह का लॉकडाउन घोषित कर दिया था। उसके बाद से जनता ने प्रधानमंत्री के आह्वान पर घरों में ताली थाली व दीपक जलाकर कोरोना की इस जंग में लड़ने के लिए सभी ने इसको माना। आज लॉकडाउन के 17वें दिन पुलिस व प्रशासन ने जिले के पुलिस लाइन में जिलाधिकारी व पुलिस अधीक्षक के नेतृत्व में बचाव के लिए मॉक ड्रिल की, जिसमें जिले के सभी पुलिसकर्मी, प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। बाराबंकी से अंकित मिश्रा की रिपोर्ट। ये वाकई बहुत अप्रत्याशित परिस्थितियां हैं, शायद ही हम लोग ने अपने जीवन काल में कभी ऐसा देखा होगा। और अब मुझे गर्व है अपनी पूरी बाराबंकी की टीम का, हमारे पुलिस बल के जितने साथी हैं, हमारे स्वास्थ्य विभाग के, प्रशासन के और बाकी अन्य विभागों के भी। अभी हम लोग ने देखा जो सिरौली भोजपुर में हमारा प्रथम पॉजिटिव केस आया था, उसमें जिस दिन ही ये तथ्य संज्ञान में आया कि उसका सैंपल रिपोर्ट में पॉजिटिव आई है, उसी दिन से कार्रवाई उस गांव में और उसके आसपास के क्षेत्रों में शुरू हो गई थी। और अद्भुत समन्वय और सामंजस्य का उदाहरण जो है वो प्रस्तुत किया पुलिस ने, स्वास्थ्य विभाग ने, राजस्व ने, नगर विकास के हमारे कर्मचारी गणों ने, पंचायती राज के जितनी हमारे सबसे निचले स्तर के जितने कर्मचारी होते हैं, चाहे वो आंगनबाड़ी बहू हो हमारी, चाहे आशा हो, चाहे एएनएम हो, सफाई कर्मचारी हो, सचिव हो, लेखपाल हो, इन लोगों ने आगे आके इतनी बहादुरी से जो है मोर्चा संभाला और एक एक घर में जाके, एक एक परिवार से जाके उनको आश्वस्त किया, उनसे पूछा उनके बारे में, सेहत के बारे में जाना और ये डेटा कलेक्ट किया कि कहीं पे कोई ऐसा व्यक्ति तो नहीं है जिसको कुछ लक्षण हो या उसकी जो ट्रैवल हिस्ट्री है वो विदेश की रही हो या किसी अन्य प्रांत की रही हो जहाँ पर कोरोना वायरस के अधिक मरीज पाए गए हैं। ये एक मिसाल थी, एक उदाहरण था और ये एक प्रेरणा थी हम सब के लिए कि ऐसी विषम परिस्थितियों में अपनी सेहत की परवाह किए बिना कैसे हमारे छोटा से छोटा, निचले से निचला कर्मचारी से लेके ऊपर तक के जितने हमारे अधिकारीगण हैं, उन सब ने भी एक मिसाल प्रस्तुत की है। मैं यही आशा करूंगा, यही अपेक्षा करूंगा कि आने वाले दिनों में परिस्थितियां, हम लोग चाहेंगे कि ये परिस्थितियों में सुधार आए और ये नॉर्मलसी की तरफ बढ़े, लेकिन हमें तैयार रहना चाहिए। अंग्रेजी में एक कहावत है कि होप फॉर द बेस्ट बट प्रिपेयर फॉर द वर्स्ट। हम लोग ये आशा करें कि परिस्थितियों में सुधार आएगा, लेकिन हम लोग तैयारी रखें कि अगर परिस्थितियों में सुधार नहीं भी आता है और विषम होती है तो भी हम लोग इतनी बहादुरी से, इतने ही प्रशिक्षित रूप से और इतने ही अनुशासित रूप से अपने कार्यों को, अपनी गतिविधियों को अंजाम देंगे। धन्यवाद। पुलिस कर्मी इस समय फ्रंटलाइन पर हैं, चाहे वो लॉकडाउन का पालन कराना हो या किसी गांव में किसी सस्पेक्ट को लाना हो, हम मेडिकल टीम को सपोर्ट करते हैं, मदद करते हैं उनकी। तो इसलिए पुलिस कर्मियों को सेंसिटाइज करना, उनको उनका मनोबल बराबर ऊंचा रखना, ये नेतृत्व करने वाले का दायित्व होता है। और इसलिए आज यहाँ पुलिस लाइन में एक मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया, जिससे कि हम उन्हें जो सही एसओपी है, सही तरीका है वो बता सकें और बराबर उनका मनोबल ऊंचा रख सकें। आगे आने वाले दिनों में जो लॉकडाउन का पीरियड बचा हुआ है, इसका सख्ती से पालन कराया जाएगा। कोई भी व्यक्ति अनावश्यक रूप से सड़कों पर न निकले। अगर वो निकलता हुआ पाया जाता है और नए नियम के अनुसार अगर बिना मास्क के पाया जाता है तो निश्चित रूप से उसके खिलाफ वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। किसी वाहन से है और वाहन पर 2 से अधिक सवारी है, 2 पहिया वाहन पर, तो सीज किया जाएगा वाहन। 4 पहिया वाहन के खिलाफ भी इसी प्रकार से कार्रवाई की जाएगी।